ଏ ଅସମୟରେ ଏଇଟା ଅର୍ଡ଼ିନାରିଲି ଆମ ଦଳର ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀର ସମୟ ନଥାଏ, କିନ୍ତୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଥିପାଇଁ ଆମେ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଆଜି ଟିକିଏ ହଇରାଣ କଲୁ ଯେ ଅତି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ବିଷୟବସ୍ତୁ ସମଗ୍ର ରାଜ୍ୟ ପାଇଁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଜୁଡ଼ିସିଆଲ ଫ୍ରାଟର୍ନିଟିର ସଦସ୍ୟ ଭାବେ ଦୀର୍ଘ 30 ବର୍ଷର ଅଭିଜ୍ଞତାକୁ ନେଇ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ କିଛି ତଥ୍ୟ ରଖିବି। ଖାଲି ରାଜନୈତିକ ଅଭିସନ୍ଧି ରଖି ନୁହେଁ, ଆଇନଗତ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣରୁ ମଧ୍ୟ ଇଏ କେତେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ, ସମଗ୍ର ରାଜ୍ୟକୁ ଏକ ବିରାଟ ବାର୍ତ୍ତା ଦେଇଛି ଆଜିର ଏ ରାୟ। ଆଇ ସାଲ୍ୟୁଟ୍ ଦି ଜୁଡ଼ିସିଆରୀ ଫର୍ ଇଟ୍ସ ଅପ୍ରାଇଟନେସ୍ ଟୁ ଅଫୋର୍ଡ ଦି ମ୍ୟାଜେଷ୍ଟି ଅଫ୍ ଲ ଆଣ୍ଡ ହାଉ ଏଭର୍ ମାଇଟି ଏ ପର୍ସନ୍ ମେ ବି ହି ଇଜ୍ ନଟ୍ ଏବଭ୍ ଲ। ଜୁଡ଼ିସିଆରୀର ସବୁଠୁ ଲୋୟର୍ ରଙ୍ଗ କ୍ରିମିନାଲ ଜଷ୍ଟିସ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ର ଜଣେ JMFC ବୋଲି ଆମେ ଯାହାକୁ କହୁ, ଜୁଡ଼ିସିଆଲ ମାଜିଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍, ଆପଣଙ୍କର ସର୍ବୋଚ୍ଚ ନ୍ୟାୟାଳୟ ଠାରୁ ନିମ୍ନ ଅଦାଲତ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯଦି ହାୟରାର୍କିରେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ତାହେଲେ କ୍ରିମିନାଲ ଜଷ୍ଟିସ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ରେ ସବୁଠୁ ତଳ ରଙ୍ଗର ଜଣେ ଜୁଡ଼ିସିଆଲ ଅଫିସର ହେଉଛନ୍ତି ଜୁଡ଼ିସିଆଲ ମାଜିଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍। ତାଙ୍କର କ୍ଷମତା କ୍ରିମିନାଲ ପ୍ରୋସିଜିଓର କୋଡ଼ ଭିତରେ କିନ୍ତୁ ଅମାପ। ମୁଁ ଆଜି ଏହି କଣ୍ଟେକ୍ସଟରେ କହିବି, ଆପଣଙ୍କୁ ମନେଥିବ ଜାନୁଆରୀ ମାସ ଯେତେବେଳେ ସମଗ୍ର ରାଜ୍ୟ କରୋନାରେ ଆକ୍ରାନ୍ତ, ଭାରତବର୍ଷରେ ବିଭୀଷିକା ଖେଳି ଯାଉଛି, ଜୀବନ ସହିତ ଲୋକେ ସଂଗ୍ରାମ କରୁଛନ୍ତି ବଞ୍ଚିବେ ବୋଲି, ଅତି ନୃଶଂସ ଭାବେ ଜଣେ ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ପ୍ରରୋଚନାରେ, ଯାହାକୁ କି ଆମେ କ୍ରିମିନାଲ କନ୍ସ୍ପିରେସି ବୋଲି କହୁ, ଦୁଇଜଣ ବୃଦ୍ଧ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ହତ୍ୟା କରାଗଲା। କୁଳମଣି ବରାଳ ପ୍ରାୟ ପାଖାପାଖି 76 ନା 77 ବର୍ଷ, ଆଉ ଜଣେ ଦିବ୍ୟସିଂ ବରାଳ 82 ବର୍ଷ। ମୁଁ ବେଳେବେଳେ କଳ୍ପନା ବି କରିପାରେନି, କ୍ଷମତାରେ ଯେଉଁମାନେ ଥାନ୍ତି ସେ କେମିତି ଏତେ ଅନ୍ଧ ହେଇଯାଆନ୍ତି। ଗଣତନ୍ତ୍ରରେ କ୍ଷମତା ଆସେ, କ୍ଷମତା ଯାଏ, ଇଟ୍ସ ଏ ପିପୁଲ୍ସ ପାୱାର, ଇଟ୍ସ ନଟ୍ ଏ ଡିକ୍ଟେଟୋରିଆଲ ଫର୍ମ ଅଫ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ। ଓଡ଼ିଶାର ବିଗତ 21 ବର୍ଷର ଯଦି ଶାସନ ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ଆପଣମାନେ ଅନୁଶୀଳନ କରିବେ, ମୁଁ ବେଳେବେଳେ ଭାବେ କି ଆମେ ଓଡ଼ିଆମାନେ କ'ଣ ସତରେ କେତେ ନିକମା, ଆମ ଭିତରେ କ'ଣ ସେଇ ଯେଉଁ ପୂର୍ବପୁରୁଷମାନଙ୍କର ବୀରତ୍ୱ ଆଉ ନାହିଁ। କେତେଜଣ କାପୁରୁଷ କ୍ଷମତାନ୍ଧରେ, ଯେଉଁମାନେ କ୍ଷମତାରେ ଅନ୍ଧ, ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ ମୂଲ୍ୟବୋଧ ଏବଂ ମନୁଷ୍ୟର ଜୀବନ ପ୍ରତି ସାମାନ୍ୟତମ ସମ୍ମାନ ନାହିଁ, ଆମେ ସେଇମାନଙ୍କ ହାତରେ ଶାସନର ଡୋରି ବନ୍ଧା ପକାଇବା? ଇଏ ପ୍ରଶ୍ନ ମୋତେ ଅନେକ ଦିନରୁ ଆନ୍ଦୋଳିତ କରୁଛି। ମୁଁ ଯେବେଠୁ ଓକିଲାତିର ପେଶା ଭିତରୁ କିଛି ସମୟ ସାଧାରଣ ଜୀବନକୁ ଆସିବା ପାଇଁ ଚାହିଁଲି, ମୋର ବିତୃଷ୍ଣା ବି ବେଳେବେଳେ ଆସେ ଯେ ଓଡ଼ିଆ ଜାତି କାହିଁକି ଏତେ ସହିଷ୍ଣୁ ଜାତି ହୋଇଗଲା। ରକ୍ତ ମୋର ତାତିଯାଏ ବେଳେବେଳେ, ବିଦ୍ରୋହ କରିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ହୁଏ। ବିଦ୍ରୋହ ଆପଣ ଦେଖିବେ ଲକ୍ଷେ ଲୋକଙ୍କୁ ନେଇ କରାଯାଏନି, ଫରାସୀ ବିପ୍ଳବକୁ ରୁଷ ବିପ୍ଳବକୁ ଯଦି ଆପଣ ଅବଲୋକନ କରିବେ, ମଣ୍ଟେସ୍କ୍ୟୁ ଭୋଲଟେୟାର 2-3 ଜଣ ରାଜନୈତିକ ଦାର୍ଶନିକଙ୍କୁ ନେଇ ବିପ୍ଳବ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିଲା।
आज जो माने शासन तंत्र रे बसी भावुचंती जे आईन को आमे आम हाथ में बंधा पकेबो ओडिशा लोक माने होउचंती निकमा ए माने कोनोसी कथारे संवेदनशीलता प्रकाश करंती नहीं से माने संपूर्ण भूल क्षमता आसे क्षमता अति सुरखुर रे भी चली जाए अनेक राजनेता मानक मु देखिली मो जीवदशा भितर जो माने क्षमता पिपासु क्षमतार अंधे अति घृण्य एवं नीच जीवन जापन करिसंती शेष अवस्था रे अनेक उदाहरण रही आपणकर मन थिबो छबिरानी हत्याकांड अंजना मिश्र गणधर्षण ओडिशा रे 1964 मसीहार छात्र आंदोलन एवं आजीर महंगा डबल मर्डर रे सालेपुर जेएमएफसीकर गुरुत्वपूर्ण राय वर्तमान रो आईन मंत्री नगर उन्नयन मंत्री ये परिसर भुक्त खेबे तदंत्र एवं महंगा पुलिस को आज स्पष्ट भाव रे निर्देश देचंती के तंको ना भी मु बुझुतली बाटरे मिस अंकिता गुरु आई सैल्यूट द मैजिस्ट्रेट बीइंग ए मेंबर सीनियर मेंबर ऑफ द जुडिशियल कम्युनिटी आई सैल्यूट द जुडिशियल ऑफिसर फॉर अपहोल्डिंग द मैजेस्टी ऑफ लॉ सिग्नल गला सारा समाज को सारा ओडिशा वासी को जेते तल स्तर रे भी जने जुडिशियल ऑफिसर थांतु ना कहिकी सीआरपीसी रो परिसर भितरे तांकर अमाप क्षमता को आज से प्रयोग करी ओडिशा आईन मंत्री गृह मंत्री आउ कौन कौन पंचायत राज मंत्री अनेक विभाग रो मंत्री तांकु ए मर्डर केस रो तदंतर परिसर भुक्त करिवा पई निर्देश दैछन छोट कथा नै आ गया ए ऑर्डर है 25/8/2021 गत काली आज सर्टिफाइड कॉपी मिली मु सर्टिफाइड कॉपी भी धरी बसि एत प्राजल भाव आईन तर्जमा करी व्याख्या करी सुप्रीम कोर्ट रो 10 गुरुत्वपूर्ण राय को समीक्षा करी अवतारणा करी ये लंडन मजिस्ट्रेट हाज गिवेन सच ए ब्यूटीफुल जुडिशियल ऑर्डर ब्यूटीफुल जुडिशियल ऑर्डर इट इज आई कुड नॉट कंप्रेहेंड बीइंग एन ऑफिसर ऑफ द कोर्ट फॉर द लास्ट 30 years ऑफ माय प्रैक्टिस आई अगेन सैल्यूट किंतु आसंतु आज्ञा ये मंत्री चरित्र 13 जन अपराधी ना प्रत्यक्ष अभियोग रहा एफआईआर स्वर्गत कुलमणि बराल पुत्र रमाकांत बराल होंगे अभियोगकारी एफआईआर ना थिला मंत्री प्रताप जेना पुलिस केमिति तदंत कला माँ गंगे जानते 12 जन अभियुक्त ना चार्जसीट दिगला एवं मंत्री प्रताप जेना घर पाखे पुलिस पहुँची पारा ना आयो रिपोर्ट रे दर्शाई जितेबले चार्जसीट दाखल कले टेलीफोन रो कॉल रेकर्ड कड़े समीक्षा कले से ये जो अभियुक्त मानकर कॉल आसलानी आई थिंक दैट पुलिस ऑफिसर आई डू नॉट नो हु इज दैट पुलिस ऑफिसर ही मस्ट बी इमीडिएटली गिवन कंपलसरी रिटायरमेंट बाय इनवोकिंग पावर अंडर आर्टिकल 311 क्लास 2 जहाँ कि से पीपिली आईआईसी को करवाक पड़ता इनकम्पिटेंट करप्ट इनकैपेबल पुलिस ऑफिसर हु डजंट हैव मिनिमम रेस्पेक्ट फॉर लॉ एंड डजंट हैव द क्रिमिनल मिनिमम नॉलेज इन क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम मंत्री का घरे पहुँचवनी तुम्हें एतला रे ना अच्छी आपण कि मु कि जेकोसी साधारण नागरिक विरुद्ध रे जदि एक जघन्य दुईटा डबल मर्डर रे ना आसता ता पर दिन मंत्री सौजन्यता दृष्टि नैतिकता दृष्टि इस्तफा देवा कथा दे आपर मन अच्छे अंजना मिश्र केस रे जानकी बाबू को पदच्युत होगा पड़ी इंद्रजित राय को सुरक्षा दे सीटा दैट इज एन अटेम्प्टेड रेप दिस इज ए मर्डर डबल मर्डर डबल मर्डर एंड टू ओल्ड पर्सन 70 and 80 years old दे वर ब्रिटली किल्ड ये जाति कौन जागवनी
ओडिया जाति रक्त धमनी रे जो वीर रक्त दिने प्रभावित होता ये प्रशासन को जवाब देवनी मु आज ये मंच रु आह्वान करुच्ची सारा ओडिशावासी को प्रकृत रे यदि मनुष्य जीवन प्रति सामान्यतम सम्मान था ये ओडिया जातिर ये सरकार को अहेतुक दादीच्युत करने शपथ ने आज दिन में इट्स इट हैज सेंड अ मेसेज टू द होल सोसाइटी हाउएवर माइटी ए पर्सन मे बी व्हाट एवर पोजिशन ही मे ऑक्युपाइड इन द गवर्नमेंट एंड द एडमिनिस्ट्रेशन बट नोबडी इज अबव लॉ लॉ प्रिवेल्स एंड इट विल प्रिवेल मान्यवर मुख्यमंत्री कथा कह ये पुलिस विभाग तो हूँ गृह विभाग पुलिस विभाग आईन मंत्री हाथ में नुहे आईन मंत्री वर्तमान आईन तो जड़े सस्पेक्टेड एक्यूज्ड से जदि निज पदरु निजे गेस्तफा नैतिकता दृष्टि न दिंती से जो बिचरा पुलिस अफिसर से इन्वेस्टिगेशन करुच्ची तो आउ थे भी पहुँची पार नहीं थे तो पहुँची पारे चार्जसीट 120 दिन पर भी मंत्री गृह को प्रवेश चार्जसीट देदेले 12 जन अभियुक्त नाँ चार्जसीट फर्द अभियोग फर्द दाखल है जने छाड़ दिगला का चापर मुख्यमंत्री कहीं एक अपराधी मंत्री को सुरक्षा देखते गृह विभाग हूँ विभाग ए मुख्यमंत्री निजे आज जदि जनसाधारण आगे आसी निजर न रखे वक्तव्य ओडिशा रे जो आगामी दिन में जनजागरण जन आंदोलन सृष्टि हे जहाँ भी घटव मुख्यमंत्री से उत्तरदायी रे तेणु आज ये सांबादिक सम्मेलन रे आमे उभय गृहमंत्री एवं आईन मंत्री तुरंत इस्तफा दाबी करुचु प्रकृत में जदि नवीन बाबू ओडिशा को भल पा था ओडिया जाति को सम्मान दौ था एमाने वृद्ध शिशु महिला आउ कहा को भी छाड़े एटी रेप मर्डर दिज आर नॉट ऑर्डिनरी केस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर एटी जघन्य अपराध संगठित करा जाउची लोकों को स्पष्ट दिवालोक मर्डर करा जाउची परी भलिया एक निरीह शिशु को रेप करागला मर्डर करागला कौ आईजी से बसिले एस आई टी मुझे जानी किंतु ताकू मार मार भंडारिया कुमार गोटे युवक को जबरदस्ती कहले तू कौ रेप करचु करंतु से माने अपराधी को बाहर करंतु आई चैलेंज दे कुलमणि बराड केस रे जने प्राइम एक्यूज्ड रो डेड बॉडी बाहरला किए मारिला काही के मारिला ता पछरे कंस्पिरेसी थ्योरी कौन एटी हत्या धर्षण सबु करिए माने के त्राही पै जिवे ओडिसा जागिवनी मु आज आह्वान करूची समग्र ओडिसा वासी को एई मंच उपरू जे आगामी दिन में जो भयानक जन आंदोलन सृष्टि हम मुख्यमंत्री सुरक्षा देथुबारु एवं निज विभाग विफलता जो आम उभय मुख्यमंत्री एवं आईन मंत्री इस्तफा दाबी करुछु धन्यवाद।